है जनता से, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से, उन सबको मैं बधाई देना चाहता हूं। जिन स्टेट्स में, तेलंगाना में, मिजोरम में हमारी हार हुई, वहां जो चुनाव जीते हैं उनको बधाई देना चाहता हूं। बट ये जीत कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं की है, किसानों की है, युवाओं की है, छोटे दुकानदारों की है। ये जो आवाज उठी है, अब कांग्रेस पार्टी के ऊपर एक भारी जिम्मेदारी है कि इस आवाज को हम अच्छी तरह सुने और इन स्टेट्स में जो विजन दिया जाना चाहिए वो हम दे पाए। तो इस पे हम अब काम शुरू करेंगे। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में बीजेपी को हमने हराया है और जो वहां के चीफ मिनिस्टर्स हैं उन्होंने जनता के लिए काम किया। जरूर हमारी लड़ाई उनके साथ रही, विपक्ष की लड़ाई हुई, हमने उनको हराया, मगर मैं उनको भी कहना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी की ओर से जो उन्होंने मध्य प्रदेश के लिए, छत्तीसगढ़ के लिए, राजस्थान के लिए किया, काम किया, उसके लिए हम उनका धन्यवाद करते हैं। और अब बदलाव का समय है तो अब हम उस काम को अब आगे ले जाने की कोशिश करेंगे। सो आई'd लाइक टू थैंक ऑल द पीपल हु हैव सपोर्टेड द कांग्रेस पार्टी इन द स्टेट्स वेयर वी वन एंड इन द स्टेट्स वेयर वी हैव लॉस्ट। आई थिंक दिस इज द विक्ट्री ऑफ द कांग्रेस वर्कर हु हैज इन डिफिकल्ट सर्कमस्टांसेस ही हैज स्टूड अप एंड fought for our ideology, so I am very very proud of him and her. और मैं उनको कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं से दिल से कहना चाहता हूं कि आपने जो मेहनत की, मुश्किल हालात में जो आपने मेहनत की, उसका मैं दिल से आपको धन्यवाद करना चाहता हूं। The two states where we lost, I would like to congratulate the parties that won, Mizoram and Telangana. We now have a lot of work to do in Madhya Pradesh. Well, hopefully we win Madhya Pradesh, Rajasthan, Chhattisgarh and Madhya Pradesh. The youth of the states, the farmers, shopkeepers, small business owners, all of them have supported us and we have a commitment to them and we are going to work towards that commitment. We are going to provide the states with a vision and we are going to provide the states with a government that they can be proud of. In these states there have been BJP chief ministers, so I would like to thank them for the work that they have done over the last over their terms, and we are going to take over and try and do an excellent job. I think there are serious questions being asked. There are serious questions being asked about the future of our youngsters. The central question there is, how does our country, our government intend to give jobs to millions and millions of Indian youngsters? There is a sense among the youth that promise of the Prime Minister, रोजगार का जो वायदा किया था वो टूट गया है, उसको पूरा नहीं किया है। दैट सेम फीलिंग इज देयर अमंग द फार्मर्स, देयर इज अ सेंस ऑफ डिसकंटेंटमेंट, इनएबिलिटी टू सी द फ्यूचर, इनएबिलिटी टू अंडरस्टैंड हाउ दे आर गोइंग टू सर्वाइव एंड थ्राइव इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर, एंड आई थिंक दैट हैज हैड अ बिग इम्पैक्ट। We are going to work in these states and try and ensure that we can give a vision, give a future. Certainly, it is pretty clear
that there is a feeling among people in our country that what was committed by Mr. Modi, he has not been able to deliver. I mean, that's clear cut. And that is something that we felt throughout the campaign very strongly. People were coming up to us and saying that. So yes, that question does arise. I think I've been saying it for some time. I think with a resurgent Congress Party in these states and in other states where the BJP is ruling, and a combined opposition, it's going to become very difficult for the Prime Minister and for the BJP to win the election. I mean, that is pretty clear, and this is a clear message to the Prime Minister and to the BJP. That the country is not happy with what they are doing, the country is not happy with demonetization, the country is not happy with GST, the country is not happy with the lack of jobs. So that is there. I think it's a good thing for the Congress Party. I'm quite happy with what we've achieved. I would have preferred a better result in Telangana, but okay. Anil ji here. Yeah. I'll come to all of you. सेंट्रल मुद्दे रोजगार और किसानों की जो समस्या है ये सेंट्रल थीम है और ये सिर्फ मध्य प्रदेश का मुद्दा नहीं है ये हर प्रदेश का मुद्दा है ये देश का मुद्दा है और इसके लिए हमको स्ट्रेटेजिक सोल्यूशन निकालना पड़ेगा और ये सोच समझकर एक नया देश को विजन देना पड़ेगा तो जरूर ये दो मुद्दे हैं और ये भी फीलिंग है कि जो प्रधानमंत्री ने वायदे किए थे जो प्रधानमंत्री ने इकोनॉमी के बारे में वायदे किए थे रोजगार के वायदे किए थे वो पूरे नहीं हुए हैं वो तो बड़ा क्लियर है ऑपोजिशन आपने कल मीटिंग देखी होगी बहुत स्ट्रांगली यूनाइटेड है यूनिफॉर्मली यूनाइटेड है और एक साथ लड़ेगी ये तो पक्का है मिस्टर झा हियर विचारधारा एसपी बीएसपी की कांग्रेस की एक है उनकी विचारधारा बीजेपी की विचारधारा से अलग है तो वो तो बात है चीफ मिनिस्टर की मतलब कोई बड़ी इशू नहीं आने वाली है वो काफी स्मूथली हो जाएगा यस नहीं एक्चुअली हम काफी ओपन थे हम बहुत फ्लेक्सिबल थे और वो मतलब बातचीत बनी नहीं बट विचारधारा एंड हम एक साथ मतलब कंफर्टेबल हैं वन सेकेंड वील हैव टू हैव वन क्वेश्चन एट द टाइम राहुल जी आज जो नतीजे आए हैं जो कि कांग्रेस ईवीएम को लेकर के सवाल उठा रही थी लेकिन आज तीन राज्यों में आप लोगों ने चुनाव जीता है नहीं देखिए जरूर कांग्रेस पार्टी चुनाव में जीती